Hello everyone, I welcome you all to the video lecture series of Emerging Domain in Electronics Engineering. The subject code is KEC201T and here we are in lecture number 9 of unit number 3. So in the previous lecture basically we have started the next part of this unit number 3, that is called IoT. Aur IoT mein humne discuss kiya tha basic definition, components and what do you mean by microprocessor and microcontroller. Now, in continuing to this, हम इस लेक्चर में बात करने वाले हैं IoT में यूज होता है that is wireless technology. What type of wireless technology you have to use? That is Bluetooth and Wi-Fi. So, Bluetooth और Wi-Fi technology क्या है? इनके बारे में हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे. तो चलिए अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं on Bluetooth and Wi-Fi technology. So, Bluetooth technology. So, जैसा कि हम सब जानते हैं, what is Bluetooth? तो Bluetooth is a short range wireless communication technology. But before going to further Bluetooth, मैंने यहाँ पे लगाया है कि why it is called Bluetooth? इसका Bluetooth नाम क्यों पड़ा? So, Bluetooth का मतलब क्या है? अगर आज के दिन में हम बोलें कि what is Bluetooth? तो Bluetooth एक technology है जो कि हमारे इस तरह से design की गई है to unite or connect all different type of devices to effectively work as one. Means, different devices ko ek saath connect karne ke liye Bluetooth technology bani hai. So basically, Bluetooth is named from the 13th century Viking king that is called Harald Blaatand. In short, aka Bluetooth, who peacefully united all the Iceland kingdoms of Denmark, southern Sweden and southern Norway into a one country. So, छोटे-छोटे islands को, different kingdoms को आपने merge किया into a one country. That's why the name Bluetooth is given on the name of this Harald Blaatand, that is in short aka Bluetooth. So, he is also called the father of the Bluetooth. Right? So, Bluetooth का मतलब एक साथ बहुत सारे devices को connect करना. That's why this is the name given to this technology. अब सबसे पहले technology आई कब? अगर मैं इस चीज की बात करूं, when does it appear? तो सबसे पहले Bluetooth specification was first developed in 1994 by Sven Mathiesen and Jaap Hartsen, who worked for Ericsson mobile platform in Sweden. After that, basically five companies, Ericsson, Nokia, IBM, Intel and Toshiba, joined to form a Bluetooth special interest group in 1998 and first Bluetooth specification was released in July 1999. So the first version, agar main yahan pe abhi baat karunga, different version ki, to jo first Bluetooth version available hua tha, that is available in 1999. Now, further Bluetooth technology को हम कैसे define कर सकते हैं? So Bluetooth is a short range, low power wireless technology originally developed for exchanging data over short distances from fixed and mobile devices. Data को exchange करने के लिए, चाहे आपका fixed device है या mobile के बीच में data को send करने के लिए हम Bluetooth technology का use करते हैं, creating a personal area network. जी हाँ, इतनी short duration है कि इस technology के अंदर ये operate करती है 2.4 GHz पे on an unlicensed industrial scientific medical band, ISM, in short ISM band. Now, जैसे कि हमने यहाँ पे बोला, this is a short range technology. तो what is this range limit? So Bluetooth की जो range बोली जाती है, the effective range of Bluetooth devices is up to about 10 meters. यहाँ पे जो original technology है, उसमें हम cables का use करते थे कि first of all cables आपस में connect करी, then उसके बाद मैं एक device से दूसरे device में data transfer कर रहा हूँ. But Bluetooth is considered as a wireless alternative to that data cables, right? Bluetooth uses a radio technology basically called frequency hopping sped spectrum technique. Now what is this? So basically, as the name defines, frequency hopping. तो इसमें होता क्या है कि basically एक particular time interval के लिए एक user को एक particular frequency band assign कर दिया जाता है, right? For a particular duration. Now जैसे ही वो particular duration over होगा, that particular frequency band is switched to the next frequency band जो भी next time interval के लिए उसे assign किया जा रहा है. So क्या हो रहा है कि एक particular time interval पे एक particular frequency band में आपका data transfer होता है, then another time duration में फिर वो band change हो जाता है, another time duration में band फिर से change हो जाता है. तो this is called frequency hopping. कि पहले suppose 1 hertz पे transfer हो रहा था, फिर 2 hertz पे transfer हुआ, फिर 3 hertz पे transfer हो रहा है, या 40 hertz पे transfer हो रहा है. तो frequency hopping इस चीज को बोलते हैं कि आपका जो data है वो different frequency domain में transfer हो रहा है. And this Bluetooth technology supports a data rate of 1 MB per second originally. तो these are some of the features you can say Bluetooth technology, right?
अब जैसा कि मैंने आपको अभी पहले बताया कि ब्लूटूथ वॉज फर्स्टली रिलीज इन जुलाई 99, सो दे आर डिफरेंट वर्जन अवेलेबल ऑन द ब्लूटूथ. सबसे पहले जो हमारे पास वर्जन आया था 1.0 या 1.0B, तो दिस रिक्वायर्स अ ब्लूटूथ हार्डवेयर डिवाइस एड्रेस, इन्हें मैंडेटरी एक एड्रेस चाहिए तभी आप कनेक्टिविटी कर सकते हैं. फर्दर इंप्रूवमेंट हुआ 1.1, दिस इज कंसिडर एज IEEE स्टैंडर्ड कम्युनिकेशनिंग ब्लूटूथ वर्जन. देन 1.2 के अंदर देर इज अ फास्टर कनेक्शन एंड डिस्कवरी, हम डिवाइस डिस्कवरी फास्टर कर पा रहे थे, फास्टर कनेक्शन बन पा रहा था. अगर हम फर्दर वर्जन की बात करें तो फिर से डेटा रेट ट्रांसफर को एनहांस किया गया. नेक्स्ट वर्जन में आपकी पेयरिंग को सिंपल किया गया, उसके नेक्स्ट वर्जन आपकी स्पीड को और हायर किया गया. देन नेक्स्ट वर्जन ब्लूटूथ 4.0 शेज दैट इज अ लो एनर्जी कंजप्शन. इसके बाद भी आपके ब्लूटूथ वर्जन आज की डेट में भी अवेलेबल है, जो कि और एडवांस वर्जन के साथ और हायर स्पीड के साथ सिंपल पेयरिंग के साथ अवेलेबल है. राइट, तो दीज आर सम ऑफ द ब्लूटूथ वर्जन जो मैंने यहाँ पे आपके सामने कवर अप किए हैं. नाउ आफ्टर दिस ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी अबाउट एंड ब्लूटूथ वर्जन, अगर मैं बात करूं तो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी वर्क कैसे करती है, हाउ ब्लूटूथ वर्क. तो ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी बेसिकली क्या है, ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी के अंदर हमारे पास 9mm x 9mm की एक माइक्रोचिप होती है दैट फंक्शन एज ए लो कॉस्ट एंड अ शॉर्ट रेंज रेडियो लिंक. तो जस्ट अ लिंक है दैट माइक्रोचिप वर्क एज ए रेडियो लिंक. तो जब भी आप ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी के अंदर देखेंगे तो इट विल क्रिएट अ 10 meter पर्सनल बबल, एक एरिया क्रिएट किया जाता है जहां पर आपका साइमल्टेनियस ट्रांसमिशन ऑफ बोथ वॉइस एंड डेटा फॉर मल्टीपल डिवाइसेस हो सकता है. साइमल्टेनियस ट्रांसमिशन का मतलब कि एक डिवाइस है X, एक डिवाइस है Y, एक डिवाइस है Z, तो दीज कैन बी ट्रांसमिट और दीज कैन बी रिसीव फ्रॉम एनी डिवाइस साइमल्टेनियसली. दिस इज कॉल्ड द ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी पर्सनल एरिया नेटवर्क. अब अगर ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी बात करें तो दिस ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी विल ऑल्सो सपोर्ट वायरलेस पॉइंट टू पॉइंट एंड पॉइंट टू मल्टी पॉइंट दैट इज कॉल्ड द ब्रॉडकास्ट बिटवीन द डिवाइसेस इन अ पिकोनेट. जब हम पॉइंट टू पॉइंट की बात करते हैं तो बेसिकली पॉइंट टू पॉइंट लिंक के अंदर देयर इज अ मास्टर स्लेव रिलेशनशिप, कि आपका ब्लूटूथ डिवाइस मास्टर की तरह और स्लेव की तरह काम करता है. मास्टर डेटा सेंड कर रहा है, स्लेव डेटा रिसीव कर रहा है. वहीं पर अगर हम पिकोनेट यानी ब्रॉडकास्ट की टर्म में बात करेंगे तो इट इज अ नेटवर्क फॉर्म बाय अ मास्टर एंड वन और मोर स्लेव. मैक्सिमम केस में आपके 7 स्लेव विल बी कनेक्टेड टू अ वन मास्टर. हर एक पर्टिकुलर ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी और कैपेसिटी स्पीड जो होती है दैट इज 1 Mbps और ईच पिकोनेट इज डिफाइंड बाय अ डिफरेंट होपिंग चैनल टू विच यूजर सिंक्रोनाइज़र. हर एक जो पिकोनेट है, मतलब एक पिकोनेट जो आपका एक मास्टर और 7 स्लेव के साथ मिलकर बन रहा है, उसकी फ्रिक्वेंसी बैंड अलग होता है विद रिस्पेक्ट टू द अनदर पिकोनेट. राइट, तो दिस इज द वे कि हमारा ब्लूटूथ बेसिकली वर्क कैसे करता है, ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी है क्या चीज. नाउ आफ्टर दिस अगर मैं डिफाइन करूँ, हमने वर्किंग देख लिया या हम कहें ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी के बारे में हमने पॉइंट्स देख लिए कि दैट इज व्हाट इज द ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी. सो व्हाट इज द एडवांटेज एंड एप्लीकेशन ऑफ दिस टेक्नोलॉजी. सो अगर एडवांटेज की बात करूँ तो आई हैव रिटन सम ऑफ द एडवांटेजेस ओवर हियर. लाइक सबसे पहली चीज क्या है, आपका वायरलेस टेक्नोलॉजी है तो वायर्स एलिमिनेट हो गए, हमारा ईजी टू यूज हो गया, हमें फैसिलिट कर रहा है डेटा एंड वॉइस कम्युनिकेशन हम इजीली कर पा रहे हैं. हम अपना एडहॉक नेटवर्क यानी अपने डिवाइसेस के बीच में अपना एक पर्सनल नेटवर्क क्रिएट कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ दिस ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी. देन लो पावर कंज्यूम, बैटरी लेस है, कोई पावर यहाँ पे कंज्यूम नहीं हो रही, बहुत कम पावर है. स्टेशनरी एंड मोबाइल एनवायरनमेंट दोनों के लिए वैलिड है, फ्री ऑफ चार्ज, दैट मींस यहाँ पे कोई आपको इलेक्ट्रिसिटी या पावर रिक्वायरमेंट बहुत हाई फाई नहीं है. तो दीज आर द एडवांटेजेस ऑफ योर ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी. अब अगर मैं एप्लीकेशंस की बात करूं तो एप्लीकेशन आज आपकी डेट में बहुत देखते ही हम सब लोग, लाइक लैपटॉप्स हैं, हमारे पर्सनल कंप्यूटर्स हैं, गेमिंग कंसोल्स हैं, हमारे हेडसेट हैं ब्लूटूथ बेस्ड आ चुके हैं, सेल फोन्स हैं, प्रिंटर हैं जिनमें आपकी ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, जहां पे आप डायरेक्टली वायरलेस होकर आप कमांड अप्लाई कर सकते हैं. राइट, तो दीज आर सम ऑफ द एप्लीकेशन बेस्ड ऑन योर ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी. सो वायरलेस टेक्नोलॉजी की हम बात कर रहे हैं, एक टेक्नोलॉजी हमने देखी है ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी. नाउ कम्स टू द सेकंड वन दैट इज कॉल्ड वाईफाई टेक्नोलॉजी. सो वायरलेस टेक्नोलॉजी जैसे कि एक अल्टरनेटिव है टू द वायर टेक्नोलॉजी विच इज कॉमनली यूज फॉर द कनेक्टिंग डिवाइस इन वायरलेस मोड. तो वायरलेस टेक्नोलॉजी में जो सेकंड टेक्नोलॉजी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं दैट इज वाईफाई. द टर्म इज कॉल्ड वायरलेस फिडेलिटी, is a generic term that refers to the IEEE 802.11 communication standard that plays a major role in most IoT device for communication. जी हाँ, communication के लिए आपका Wi-Fi module जो है that is known as IEEE standard 802.11 standard. ये Wi-Fi module आपका mostly IoT devices में required होता है, क्योंकि आज के में आप देख रहे हैं हर एक IoT device में almost Wi-Fi module होता है, ना कि Bluetooth module होता है. Right? So by using this technology, the information can be exchanged between two or more devices. It is most commonly known as wireless local area network. जी हाँ, wireless LAN आप create कर रहे हैं, wireless network आप create कर रहे हैं.
एंड नेक्स्ट वाईफाई नेटवर्क के थ्रू आप डिफरेंट कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर सकते हैं, आप डिफरेंट कंप्यूटर के बीच में पेयरिंग कर सकते हैं वाईफाई वाईफाई मॉड्यूल के थ्रू, लैपटॉप कनेक्ट हो सकते हैं, मोबाइल्स कनेक्ट हो सकते हैं, और आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर को इंटरनेट से भी कनेक्ट कर सकते हैं यूजिंग दिस वाईफाई टेक्नोलॉजी. सो राइट, सो दीज आर द सम ऑफ द पॉइंट रिलेटेड टू योर वाईफाई टेक्नोलॉजी. वैसे तो आप ये सभी पॉइंट आज के डेट में जानते हैं, बट यहाँ पे मैंने इसलिए लिखा है सो दैट कि आप पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से प्रोड्यूस कर पाए इफ यू हैव द क्वेश्चन. और लास्ट सेमेस्टर पूछा भी गया था व्हाट डू यू मीन बाय वाईफाई टेक्नोलॉजी एंड ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी, तो वहां पे आप ये स्टेटमेंट एज इट इज प्रोड्यूस कर सके. राइट, नाउ अब अगर मैं नेक्स्ट बात करूं हाउ वाईफाई वर्क्स, तो बेसिकली वाईफाई की वर्किंग कैसे है. द वाईफाई नेटवर्क कंसिस्ट ऑफ थ्री मेन एसेंशियल एलिमेंट्स. व्हाट आर दैट? वन इज द रेडियो सिग्नल्स, एंटीना एंड द राउटर. सो रेडियो सिग्नल्स बेसिकली जो होते हैं वो एंटीना एंड राउटर्स के थ्रू ट्रांसमिट किए जाते हैं एंड पिक्ड अप बाय द वाईफाई रिसीवर सच एज कंप्यूटर एंड मोबाइल्स दैट आर रेडी विद द वाईफाई कार्ड्स या वाईफाई मॉड्यूल बोलते हैं. वाईफाई मॉड्यूल्स इन वाईफाई एक तरह से रिसीवर का काम करते हैं जो कि इन रेडियो सिग्नल्स को रिसीव करते हैं ट्रांसमिटेड फ्रॉम द एंटीना एंड राउटर. सो दीज वाईफाई कार्ड रीड दिस सिग्नल एंड क्रिएट एन इंटरनेट कनेक्शन बिटवीन यूजर एंड नेटवर्क विद इन द रेंज ऑफ 100 टू 150 फीट. जैसे हमने ब्लूटूथ की लिमिटेशन पढ़ी थी कि दैट इज अबाउट 10 मीटर, तो यहां पे वाईफाई की भी अपनी लिमिट है, दैट इज 100 टू 150 फीट के अंदर आपका वाईफाई अगर रेंज में आ रहा है तो कनेक्ट हो जाता है. द वाईफाई रेंज डिपेंड्स अपॉन द एनवायरमेंट, इंडोर एंड आउटडोर रेंजेस के आप कहां पे हैं उस बेस पे आपकी वाईफाई की रेंज डिपेंड करती है. ऑल्सो द स्पीड ऑफ द डिवाइस यूजिंग वाईफाई कनेक्शन इंक्रीजेस एज द कंप्यूटर गेट क्लोजर टू द मेन सोर्स. ये हमने पढ़ा है कि जब हमारा जो मोबाइल है, अगर हम मोबाइल लेके राउटर के नियर बाय हो तो हमें सिग्नल बहुत अच्छे मिलते हैं, हमें स्पीड बहुत अच्छी मिलती है. वहीं अगर स्पीड हम दूर चले जाएं, अगर हम उस राउटर के एंड से मतलब राउटर की लोकेशन से दूर हो जाएं, देन द स्पीड विल बी डिक्रीजेस इफ द कंप्यूटर गेट्स फर्दर अवे. राइट, तो दिस इज अ वे हाउ द वाईफाई टेक्नोलॉजी वर्क्स. देयर इज अ राउटर, देयर इज अ एंटीना, देयर इज अ रेडियो सिग्नल, बेसिकली वाईफाई सिग्नल जिन्हें हम बोलते हैं, जो ट्रांसमिट होते हैं रिसीवर पे रिसीव होते हैं, वहां पे अपना कनेक्शन मेड अप करते हैं. तो दिस इज हाउ वाईफाई वर्क्स. अब वाईफाई की टेक्नोलॉजी के बारे में हमने इतनी बात कर ली, तो सेम वे में जैसे हमने ब्लूटूथ में देखा था, सेम चीज एडवांटेज एंड द एप्लीकेशन. तो अगर एडवांटेज की बात करूं तो बेसिकली दिस इज ऑल्सो अ वायरलेस टेक्नोलॉजी, तो इजी टू यूज है, केबल्स अवॉइड हो चुके हैं, अब हम वहां तक पहुंच सकते हैं जहां केबल भी नहीं पहुंच सकते. हमारी कन्वीनियंस, कॉस्ट एडवांटेज, अगर मैं ट्रेडिशनल वायर टेक्नोलॉजी के ऊपर बात करूं तो बहुत कॉस्ट एडवांटेजेस है दिस वाईफाई टेक्नोलॉजी. रिड्यूस कर देती है हमारे टाइम को, रेवेन्यू जनरेट करने के लिए हमारा टाइम जो है वो बहुत कम हो जाता है. ब्रॉडबैंड का एक्सटेंशन हो सकता है. ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी एंड मोबिलिटी प्रोवाइडेड टू द यूजर. सो दीज आर सम ऑफ द एडवांटेज ऑफ योर वाईफाई टेक्नोलॉजी. एंड इफ आई टॉक अबाउट द एप्लीकेशंस आर इन लैपटॉप, गेमिंग कंसोल, सेल फोन, प्रिंटर्स, ऑल दीज डिवाइसेज आर विद वाईफाई इनेबल. Right, so this is all about your Bluetooth and the Wi-Fi technology. I hope कि मैंने आपको यहाँ पे इतना material जरूर दिया है कि आप इन दोनों technology के ऊपर अगर question बन रहा है तो आप उसे easily वहाँ पे attempt कर सकते हैं. राइट, अब नाउ इस यूनिट का हमारा एक लास्ट लेक्चर बचा है जिसमें हमारे जो पर्टिकुलर पॉइंट्स हैं, जो नेक्स्ट टॉपिक्स हमारे इस यूनिट से बचे हैं, दैट इज व्हाट यू मीन बाय सेंसर, सेंसर नोड्स क्या होते हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ नेटवर्किंग, कॉन्सेप्ट ऑफ क्लाउड, ये सब हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं. तो बने रहिए मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में. थैंक यू.